वालेकुम जी, क्या हाल है। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। इस वक्त ये इंजन जो आप वीडियो में देख रहे हैं, ये इंजन है मीरा 2015 मॉडल का। अगर इसकी प्राइस की हम बात करते हैं तो जैपनीज इंपोर्ट इंजन की, तो इस वक्त 2023 में जो इसके रेट चल रहे हैं वो है 1,55,000 का। बिल्कुल कंप्लीट कैटलिटिक कन्वर्टर वगैरह के साथ आपको इजीली 1,55,000 रुपये का इंजन मिल जाता है कैटलिटिक कन्वर्टर वगैरह के साथ। शुक्रिया, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।